आयरा को कामयार के लिए एक नया एहसास था। वो वापस आता है। आखिर एक दिन उसने फैसला किया। इसे एहसास हुआ कि खामोशी बेमानी है। वो सीधी कामयार के दफ्तर चली गई। कामयार फाइलों को देख रहा था, लेकिन जैसे ही उसने आयरा को दाखिल होते देखा तो उसका चेहरा बदल गया। आयरा ने अपनी नज़रें हल्की सी नीची की और बोली, मैं माफ़ी मांगने आई हूँ। मैंने तुम्हें थप्पड़ मारा, मुझसे गलती हुई है। कामयार ने उसकी आंखों में देखा जो शायद अल्फाज बयान नहीं कर सकते थे। तुम्हारा आना ही काफ़ी है, उसने जवाब दिया। इस शाम वो एक साथ डिनर पर गए। एक कोने में बैठी फौरिया ने उन्हें देखा। उसकी आंखें गुस्से से भर गईं। उसने फौरन तस्वीर खींच ली। तभी फारिया उनके सामने खड़ी थी। उसने कुछ सोचे बगैर आयरा को थप्पड़ मार दिया। तभी कामयार ने कहा, तुम्हारी हिम्मत नहीं है आयरा को छूने की? कामयार की आवाज़ सख्त हो गई थी। आज के बाद उसका, अगर आपने मेरे खिलाफ एक लफ्ज़ भी कहा तो मैं बदतरीन करूंगा। फारिया की टांगें कांप रही थीं। आयरा वो खामोश रही। अपने खानदान की इज्जत और उसकी किस्मत के दरमियान फंस गया। फारिया ने मामला बिगाड़ दिया। मुझे फौरन बताओ, कामयार को छोड़ने के सुबह कामयार का पूरा खानदान आयरा के घर पहुंचा। बात को एहतराम के साथ और सच्चाई के साथ दिल से पहुंचाया गया। इरफान ने बात सुनी, फिर सर हल्का सा झुकाते हुए बोला, फलक की शादी पहले होगी, फिर आयरा का। दिन आ पहुंचा। आयरा का लिबास सादा था, लेकिन उसका चेहरा खामोश खुशी से लबरेज 2023 था। कामयार की आंखों में एक अजीब सी चमक थी। मौलवी ने पूछा, कामयार, क्या तुम आयरा को कबूल करते हो? मैं आयरा को कबूल करता हूँ। क्या तुम कामयार को कबूल करते हो? मुझे कबूल है। उस एक लफ्ज़ ने दोनों की जिंदगी बदल दी। शादी की रात कामयार आयरा को घर ले आया। वो एक छोटा सा डब्बा आयरा को दिया गया। अंदर हीरे की एक खूबसूरत अंगूठी थी। आयरा के होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट फैल गई। कामयार ने नरमी से कहा, दोबारा हमारे दरमियान दूरी ना आने देना। कुछ दिनों बाद आयरा को चक्कर आने लगे। कामयार उसे फौरन अस्पताल ले गया। रिपोर्ट्स देखने के बाद डॉक्टर ने कहा कि आयरा हामिला है। कामयार की आंखों में खुशी की चिंगारी चमक उठी। उसने आयरा का हाथ पकड़ा। तुम दोनों मेरे लिए दुनिया का मतलब हो। वक्त गुजर गया। कामयार ने अपने कारोबार को अगले दर्जे तक पहुंचा दिया। उसने उसे उठाया। वो घर में सुकून ले आया। उसने हर लम्हा